जबूर एक सो दो मुसीबत जदा की दुआ जब वो अफसुर्दा दिल होकर खुदावंद के हजूर अपना रोना रोता है। ऐ खुदावंद मेरी दुआ सुन और मेरी फर्याद तेरे हजूर पहुंचे। मेरी मुसीबत के दिन मुझसे रूपोश ना हो अपना कान मेरी तरफ जुका जिस दिन मैं फर्याद करूँ मुझे जल्द जवाब दे क्यूंके मेरे दिन धुएं की तरह उड़े जाते हैं और मेरी हड़ियां इंधन की तरह जल गई। मेरा दिल घास की तरह जुलस कर सूख गया क्यूंके मैं अपनी रोटी खाना भूल जाता हूं। कराहते कराहते मेरी हड़ियां मेरे गोश्ट से जा लगीं। मैं जंगली हवासल की मानिन हूं। मैं विराने का उल्लू बन गया। मैं बेखाब और उस गौरे की मानिन हो गया हूं जो छट पर अकेला हो। मेरे दुश्मन मुझे दिन भर मलामत करते हैं। मेरे मुखालिफ दिवाना होकर मुझ पर लानत करते हैं। क्यूंके मैंने रोटी की तरहा राक खाई और आंसू मिलाकर पानी पिया। ये तेरे गजब और कहर के सबब से है। क्यूंके तुने मुझे उठाया और फिर पटक दिया। मेरे दिन धलने वाले साया की मानिन हैं। और मैं घास की तरहा मुर्जा गया हूं। लेकिन तू ऐ खुदावंद अबद तक रहेगा और तेरी यादगार पुष्ट दरपुष्ट रहेगी। तू उठेगा और सयोन पर रहम करेगा क्यूंके उस पर तर्स खाने का वक्त है। हां उसका मुईन वक्त आ गया है। इसलिए के तेरे बंदे उसके पत्थरों को चाहते और उसकी खाक पर तर्स खाते हैं। और कौमों को खुदावंद के नाम का और जमीन के सब बादशाहों को तेरे जलाल का खौफ होगा। क्यूंके खुदावंद में सयोन को बनाया है। वो अपने जलाल में जाहर हुआ है। उसने बेकसों की दुआ पर तवज्जा की। और उनकी दुआ को हकीर ना जाना। ये आइंदा पुष्ट के लिए लिखा जाएगा। और एक कौम पैदा होगी जो खुदावंद की सताइश करेगी। क्यूंके उसने अपने मकदस की बुलंदी पर से निगाह की। खुदावंद ने आस्मान से जमीन पर नजर की। ताके असीर का कराहना सुने और मरने वालों को छुडा ले। ताके लोग सेयोन में खुदावंद के नाम का इजहार और यरुशले में उसकी तारीफ करें। जब खुदावंद की अबादत के लिए कौमें और मुमलकतें मिलकर जमा हों। उसने रा में मेरा जोर घटा दिया। उसने मेरी उमर कोता कर दी। मैंने कहा ऐ खुदावंद मुझे आदी उमर में ना उठा। तेरे बरस पुष्ट दर पुष्ट हैं। तूने कदीम से जमीन की बुनियाद डाली। आसमान तेरे हाथ की सनत है। वो नेस्थ हो जाएंगे पर तू बाकी रहेगा। बलके वो सब पुष्ट की मानिंद पुराने हो जाएंगे। तू उनको लिवास की मानिंद बदलेगा। और वो बदल जाएंगे। पर तू ला तबदील है। और तेरे बरस ला इंतहा होंगे। तेरे बंदों के फर्जंद बरकरार रहेंगे। और उनकी नसल तेरे हजूर काइम रहेगी।